Assalamu alaikum everyone. My name is Malik Basirat Jahan. I am going to talk about the most important person of my life. That is my marhum mama, Bade mama. I know very well for the fact that I might run out of words just to describe what sort of a person he was. How honest, righteous, pious, and God-fearing and loving and caring and selfless man he was. I have very strong childhood memories from him. When we were in hostel, away from our family, he used to come and check up on us, like if we need anything. And he used to take us from South India to North India. He introduced us to all the northern delicacies. He loved sweets and he loved to try a different cuisine. So he used to make all of us, you know, enjoy our vacations whenever we were with him. And he used to play amazing guitar, and he was extremely talented and very down to earth person. Whenever we met him, he used to always teach us how to be confident in life and how to take life as it comes, how to be extremely honest in whatever work you do. And he always told us to place your trust in Allah and, you know, everything will fall in place. He taught me never to give up and always keep trying no matter what. Not every day is the same, but yeah, with your confidence and with your trust that you place in God, you will definitely cross every hurdle of life. I just want to say that I miss him a lot. I miss him dearly, his jokes. And there's this one thing that he used to do whenever we used to be upset about something that's bothering us, and if our mood is not proper, he used to call us up and he used to make us repeat after him, saying bol ha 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 ha, bol hee hee hee, bol hoo hoo hoo. And after that we used to feel very light and we used to start laughing. And I still remember how he used to light the entire atmosphere in the house with his jokes, his funny stories, and his music. Though Bade Mama is not with us tonight, but he shall always remain in my heart. And ever since he passed away, I've been praying for his maghfirat and will always remember him for the kind of a person he was. And I pray that may Allah subhanahu wa ta'ala bless him with highest place in Jannatul Firdaus. Though he never had children of his own, but he always considered all of us as his own children. And he used to love all of us dearly. बहुत अच्छा लगता था हम लोगों को बड़ी मामा के साथ टाइम स्पेंड करना. मेरे को उनकी बहुत सी बातें याद आ रही हैं. He used to tell us, never forget that you belong to a royal family and always prioritize your family first and be very confident and honest in whatever work you do. So मेरे को बहुत अच्छा लगता था बड़े मामा के साथ बैठ के बात करना. मैंने कभी भी उनके ज़ुबान से कभी भी कोई ऐसी बात नहीं सुनी जो कि बहुत ही नामुनासिब हो. हमेशा अच्छी बातें ही बोलते थे. हमेशा खुदा पर भरोसा रखो, हमेशा अच्छी बातें बोलते थे. मेरे को बहुत अच्छा लगता था उनके साथ बात करना, टाइम स्पेंड करना. आज वो हमारे बीच नहीं है, बट उनकी यादें बहुत हैं मेरे दिल में. एंड आई विल रिमेम्बर हिम एवरी डे. आई एम रिमेम्बरिंग हिम. आई एम प्रेइंग फॉर हिज मगफिरत. I request all of you to pray for his maghfirat. He was an amazing person and no less than a father to me. I love him dearly. I miss him. If I had a chance to say goodbye to him, I would hug him tightly and tell him how important he is to me and how much I love him. And yes, Bade Mama, I love you a lot. I miss you dearly. Inshallah, may we all reunite again together on the day of judgment, and may Allah bless you with highest place in Jannatul Firdaus. Assalamu alaikum. My name is Miraj Malik. मैं आज आप लोग से बहुत ही important बात कहने वाली हूँ. What I feel, मेरे जो feelings हैं हमारे बड़े मामा के लिए. He is a very important person in the family and he has been with us from from a very long time. जब से हमारे parents पैदा हुए थे, like जब से मेरी mom पैदा हुए थे, and हम सब उनके सामने पैदा हुए, हम सब उनके सामने पैदा होके बड़े हुए. So
you know, he has been with us from the time we opened our eyes actually. तो बड़े मामा ने हम लोग को बहुत कुछ सिखाया लाइफ में. He has taught us some very meaningful and life lessons जिसकी वजह से हम लोग यहाँ तक पहुँचे हैं. हमेशा उन्होंने हम लोग को ये समझाया है कि यू हैव टू बी गुड टू एवरीबडी, यू हैव टू डू गुड इन योर लाइफ एंड अपने पेरेंट्स का कभी नाम, यू नो, उनका नाम हमेशा रोशन करना. कभी ऐसा कोई काम मत करना जिसकी वजह से आपके पेरेंट्स को शर्मिंदा हो. ऐसे बहुत बहुत बातें उन्होंने हम लोग को बताए थे, तो वो अभी भी हम लोग को याद है. बड़े मामा का चले जाना सडनली, इट इज़ वेरी शॉकिंग, क्योंकि हम लोग ने कभी सोचा नहीं था कि ऐसे चले जाएंगे बड़े मामा, कि हम लोग को मतलब मिलने का मौका भी नहीं मिलेगा उनसे आखिरी बार करके. तो आई एम स्टिल ग्लैड दैट ही गॉट टू सी माई डॉटर. ही वॉज वेरी हैप्पी टू सी माई डॉटर मायरा एंड आई एम वेरी हैप्पी फॉर दैट. ही गॉट अ चांस टू मीट माई हस्बैंड ऑल्सो मेहताज. सो आई एम एटलीस्ट हैप्पी दैट ही वॉज एबल टू सी माई फैमिली, जो मेरी अपनी छोटी सी फैमिली बनी थी. बट बड़े मामा ने मतलब बहुत बहुत किया हम लोग सबके लिए. माई आर पेरेंट्स और अब्रॉड, हम लोग हॉस्टल में पढ़ते थे, तो उन्होंने हमेशा मतलब बहुत एक्स्ट्रा केयर लिया हम लोगों के लिए. हम लोग को हॉस्टल से आना, लेकर जाना, एंड यू नो, टेकिंग केयर ऑफ एवरी स्मॉल नीड फॉर अस. इट वॉज लाइक यू कांट आस्क फॉर एनीथिंग बेटर, यू नो, व्हेन इट कम्स टू बड़े मामा. ही वॉज वेरी जोवियल पर्सन, बहुत ही पॉजिटिविटी था उनमें. Always he had positivity in him and always मतलब सिर्फ देना है बस. You just have to give, give, give. Never expected anything from anybody. हमेशा उनका लाइफ का यही मोटो था कि you know, you just have to give it. And हमेशा बोलते थे कि अपने roots के साथ जुड़े रहो, अपने खुदा के साथ जुड़े रहो. तो he used to pray for us a lot and बहुत मतलब हम लोगों को बोलते थे कि लाइफ में कहीं भी चले जाओ, दो चीज़ें कभी नहीं भूलना, एक माँ बाप का प्यार और दूसरा खुदा को हमेशा याद करना. यही चीज़ें हमेशा बोलते थे बचपन से, और बड़े होने के बाद भी यही बोला उन्होंने. तो इट इज़ वेरी डिस्टर्बिंग एक तरफ से, कि मतलब बड़े मामा ऐसे सडनली चले गए छोड़ के. बट कुछ आई मीन व्हाट कैन वी डू, दिस इज़ लाइफ एंड आना है जाना है. समडे वी ऑल हैव टू गो, बट आई ओनली प्रे दैट वेर एवर बड़े मामा इज़, ही शुड बी, यू नो, हिज सोल मस्ट बी इन पीस. आमीन. एंड अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब अता फरमाए, एंड उनके सारे नेकियां जो उन्होंने हम सबके लिए किए, जो सब स्ट्रेंजर्स दूसरे हर किसी के लिए उन्होंने जो भी अच्छे काम किए, बस वही उनके लिए आगे, बस वही अल्लाह ताला उनको दे उसका. एंड दुआ में याद रखें और बड़े मामा के लिए दुआ करते रहिए, बिकॉज वी हैव रियली लॉस्ट एन अमेजिंग सोल एक्चुअली. इट इज़ स्टिल यू नो, इट्स स्टिल, वी आर स्टिल नॉट एबल टू कम आउट ऑफ इट एक्चुअली, कि बड़े मामा नहीं है हम लोगों के साथ. तो बहुत शॉकिंग रहा है, क्योंकि हम लोग, स्पेशली मी एंड माई सिबलिंग्स, हम लोग चारों जो है काफ़ी पले बड़े हैं उनके पास. तो हम लोगों का एक अलग बॉन्डेशन था उनके साथ, एंड we have learnt a lot from him. He used to be strict, he used to be loving, and he used to just be there for us whenever we wanted him. And it's very sad, you know, ki hum log unko matlab ek last time dekh nahi paaye, and we couldn't even attend his, you know, we just couldn't say him final goodbye because of this pandemic and lockdown. But yeah, आई जस्ट प्रे दैट बड़े मामा जहाँ पर भी हैं खुश रहें, बिकॉज उन्होंने लाइफ में बहुत स्ट्रगल किया था, एंड फाइनली यू नो, आई जस्ट फील दैट ही विल बी एट पीस एंड ही शुड बी एट पीस, बिकॉज ही हैड हिज ओन स्ट्रगल्स विद, यू नो, हिज लाइफ, एंड स्टिल ही नेवर कंप्लेंड अबाउट एनी थिंग. नेवर ही कंप्लेंड, ही ओनली केप्ट गिविंग, ही ओनली केप्ट सेइंग गुड थिंग्स. बहुत मतलब हम लोगों को उन्होंने सपोर्ट किया, बिकॉज हम लोग के पेरेंट्स जो है अब्रॉड में रहते थे, तो यू नो, उन लोग साल में एक बार आते थे, तो ही यूज़ टू मेक श्योर दैट वी डोंट फील होम सिक. ही वॉज रियली देयर फॉर अस, एंड यू नो, हमारी नानी माँ और हमारे मामा दोनों, हमारे मामी सब ने मिलकर बहुत सपोर्ट किया हम लोगों को. एंड यू नो, वी आर रियली ब्लेस्ड टू हैव बड़े मामा इन आवर लाइफ, एंड माई पेरेंट्स, एंड यू नो, माई मामा, मामी, everybody, so नानी माँ, एवरी वन. सो बस यही दुआ है कि यू नो, बड़े मामा कि जो भी मतलब उन्होंने हम लोग को जो भी सिखाया, आई जस्ट विश दैट वी कैरी फॉरवर्ड इट एंड यू नो, गिव इट टू माई डॉटर, टीच हर द सेम टीचिंग्स, एंड
Yeah, I just try to be a better person because he told me he had always told me that tu ghar ki badi bachchi hai, tujhe tere andar zimmedariyan hai, you have to be a good sister, a good daughter, and you know, going forward when you get married, you have to be a good wife and a good mother. So he had always told me that you have to be a very responsible sister, especially because your brothers and sisters are going to look at you and they will follow whatever you do. So I have tried my best and I'm still trying. And I hope कि मैं मायरा my daughter मायरा को मैं वही चीज़ें सिखा सकूँ जो मेरे को बड़े मामा ने सिखाया. And yeah, I mean, there are no words to describe about a great how great he was actually. I'm still not getting words to say, but I just wish that that he is at peace. Alhamdulillah. I mean, he should be at peace. I mean, yeah, that's all I had to say about Bade Mama. And whoever is watching this video, please, please, please do pray for him because he was a really pure soul. So, bas unko dua mein yaad rakhiyega. Allah Hafiz. Bade Mama was a very positive person. He always made everyone smile and his presence in the room was very pleasant. I still cannot believe he is no more with us. We have some beautiful childhood memories with him in Kanpur. He always advised us to be respectful with our parents, be well-mannered and be successful in our lives. He took very good care of us, got us tasty food and used to give us pocket money. He instilled a lot of energy in me and encouraged me to speak English. He was a very selfless person. It was Bade Mama who got my ears pierced and whenever I wear earrings these days, I miss him. He was very good at playing instruments, especially guitar and trumpet. जबी भी हम लोगों को मम्मी की डांट पड़ती थी, बड़े मामा हम लोग को हंसाते थे, रिपीट करवाते थे, बोल हा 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 हा, बोल हु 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 हु, बोल हे हे, एंड हम सब हंस देते थे. अब जहाँ भी हो बड़े मामा, I miss you, I'll always remember you in my prayers. May your soul rest in peace. Assalamualaikum everybody. बड़े मामा के बारे में जितना भी बात करना चाहे बहुत कम है. इतने खुश मिजाज किस्म के आदमी, ही सच अ पॉजिटिव पर्सन, ही स्प्रेड सो मच ऑफ लव एंड एनर्जी. आप जब भी उनसे मिलिए, आप कभी ऐसे निराश होकर नहीं जा सकते बड़े मामा के पास से. ही विल इंश्योर दैट आप जब भी उनसे मिलेंगे, कुछ भी मूड में हो, आपको बहुत ही एनर्जाइज कर देंगे, पॉजिटिविटी से भर देंगे. उनकी आवाज़ में वो दम है, उनके दिल में वो प्यार है. बड़े मामा ने बचपन से हमें इतना ज़्यादा प्यार दिया है कि कभी किसी की कमी होने नहीं दिया हमें, और हमेशा गाइड किया है बचपन से कि आप कैसे टाइप के रहन सहन रखना चाहिए, कैसे लोगों के साथ रहना चाहिए. और अ लॉट ऑफ वैल्यूज़ दैट वी हैव एक्चुअली गॉटन फ्रॉम बड़े मामा, एंड दिस कम्स बिकॉज ही इज़ सच अ ब्यूटिफुल पर्सन एंड ही इज़ ऑलवेज टोल्ड अस टू यू नो एम फॉर द बेस्ट इन योर लाइफ, गो बिहाइंड द बेस्ट. बचपन में बड़े मामा बोलते थे फरत तू बहुत बड़ा आदमी होगा बड़े होकर. और मैं अभी बहुत ही अभी अभी हम लोगों ने काम करना स्टार्ट किया है, और बड़े मामा के ब्लेसिंग्स हमेशा हमारे साथ रहेंगे. और वी लव यू अ लॉट बड़े मामा, वेयर एवर यू आर, आई होप योर सोल रेस्ट इन पीस, एंड आई एम प्रेइंग फॉर यू ऑल द टाइम. लव यू अ लॉट. अस्सलाम वालेकुम, आई एम सना सुल्ताना, वेरी फॉन्डली कॉल्ड एज टुंगू बाय माय डियर बड़े बाबा who's not here with us today. Bade Baba was a very caring, fun-loving, very jolly person. He was very religious. From us to our parents, he took care of everybody. He loved all of us as his own children. He was always there in our good and bad times. Today, he might not be physically present with us, but his love and memories would forever stay in our heart. I pray to Allah that he grants Bade Baba with Jannat. I love him a lot and I will always miss him. Naresh bhaiya bahut bahut yaad hai. To mere shaadi January 9th 1983 ko सुबह है, जचाने तुम्हें बच्चे नरेश भैया विद कंप्लीट ऑर्केस्ट्रा आको जस्ट किशोर कुमार के गाने बहुत बहुत बहुत
ऊंची आवाज़ में के अच्छे अच्छे गाने, वो गाने तो हमें गा सकते नहीं, वो उनका स्टाइल में वॉडलिंग वॉडलिंग वो माने अभी आदमी जैसा, सज्जाद के शादी का इस टाइम पर भी जरा गा को सुना ले मैं वहाँ रात को, वो वॉडलिंग वॉडलिंग का था। सो वो सज्जाद भी कभी गाना नहीं, मुन्ना भी कभी गाना नहीं, मुझे तो असल आता नहीं, वो बहुत परफेक्ट होने असल किशोर है तो बहुत, किशोर कुमार है तो भी बहुत अच्छा गाता कि नहीं कि कहा है मुझे बहुत है। उसमें वो गिटार बजाते भी वो क्या कहते बैड लग के वीडियो नहीं, ओनली फोटोज है थोड़े। मेरे अच्छे प्यारे दोस्त नरेश भैया, उनसे मेरी मुलाकात 1993 से है सर, मेरे शादी के मौके से, जब से उनको पहले सुना करता था लेकिन वो मेरे शादी को इधर का एक लड़ा है, जब से हमारे ख़ानदान के हमारे फैमिली मेम्बर्स सबसे उनका बहुत नज़दीक का रिलेशन हो गया है। ये एक फ्रेंडली नहीं है, बहुत बड़े एंटरटेनमेंट करने वाले, बहुत ही दिल बहलाने वाले, बहुत ही अच्छे आदमी थे। बाद में मैं सज्जाद के शादी, मैं और मेरे फैमिली मेम्बर्स सज्जाद के शादी को हैदराबाद गया, हैदराबाद से कानपुर गया, सब में उनका जो रोल है बहुत ही बड़ा रोल है। जब देखो उनके होठों पे हंसी और आंखों में मोहब्बत के इशारे, जितना भी बोलूं उनके लिए जितना भी तारीफ बहुत कम होता है। सलाम अलैकुम खालजान, नरेश भैया का मौत का खबर बहुत तकलीफ मालूम हुआ खालजान। नरेश भैया बहुत ही हमारे फैमिली में एक मेंबर का नाते है, हमारे में एक आदमी का नाते उन्होंने है कि ताकि हेल्प करे, उनको हेल्प हमें उस तरफ से भी कैसा भी हमें यानी ये पे कर सकते नहीं खालजान। फ्रेंडशिप में कितना वैल्यू है कि नरेश भैया दिखाए, बहुत बहुत अफसोस हुआ पर्टिकुलर होने तुम्हारे फैमिली को बहुत नुकसान है। ये टाइम में नरेश भैया ने है कथा सो एक वैक्यूम, बहुत बहुत बड़ा वैक्यूम आप खालजान। खुदावंद करम से दुआ करता हूँ, मे द लॉर्ड गिव पीस, मे हिज सोल रेस्ट इन पीस। खुदा हाफिज खालजान। जैसा कि हमारा फैमिली तमाम भी जो फ्रेंडशिप को, जो दोस्तगी को जो वैल्यू देता है, जो तमाम भी हम लगा तमाम भी ज़रा नरेश भैया के बारे में इस मौके के ऊपर थोड़े सच्चा गवाही, जिंदा गवाही मैं देना को बोल को, बात करना को बोल को समझते हुए ये वीडियो भेजता है। आप लोग सब भी जो भी सुनने वाले देखने वाले ये वीडियो को देखो, जो नरेश भैया के दोस्तगी के बारे में, फ्रेंडशिप के बारे में, जो एहसान के बारे में अल्लाह ताला कितना मदद करे कि कितना एहसान करे कि अल्लाह को शुक्रिया करते हुए शुरू करता है। अल्लाह ताला मजलूम मजलूम वाले को मदद करने को वास्ते गैब सी जो इबादत करते हैं, अल्लाह का नाम ले को दुआ करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, ये लोगों को तकलीफ दूर होने को वास्ते अल्लाह ताला गैब सी एक हमदर्दी को, एक एहसानमंद को, फरिश्ते के नात के वाले को हमारे साथ रहने को वास्ते, हम लोगों को मदद करने को वास्ते, हमारा साथ देने को वास्ते अल्लाह ताला गैब सी अरेंजमेंट करता है। ये अल्लाह ताला ये मैं सच्चाई सी बहुत तजुर्बा की सी बहुत एक्सपीरियंस सी बोलता हूँ सब बातें तमाम भी। वैसा नरेश भैया भी एक म्यूजिशियन है, उन्हें एक म्यूजिक आर्ग्रेस करता सुने, एक होनहार उन्हें है नी गिटार बजाने का, सुबह ये करने का, सुबह अच्छी तरह से रहने का, उस पर टाइम पो मेरे आपा को, मेरे भौनी को, मेरे दामा, मेरे
मोहम्मद अली भाईजान को साथ देखो, छोटे छोटे बच्चे मेरे आपा के, उन लगा सबको भी साथ लेको, मेरे भांजे दोनों भी छोटे छोटे बच्चे वो लगा सज्जाद अली उसे बाबू को बुलाते, मेरा नाम ही शेखर को बुलाते रहते, बात दूसरा है नहीं, मुन्ना उसका नाम उन भी है नहीं महबूब अली, ये दोनों को भी साथ लेको, म्यूजिक सिखा को कैसा ऑर्गेनाइज करना कि कैसा ये करना कि स्टेज के ऊपर कैसा बात करना, कैसा गाने गाना, कैसे एक्ट करना, सब भी तमाम भी सिखा को, एक सच्चा दोस्त के ना दे, सच्चा फ्रेंड के ना दे, रखो साथ देखो वो कानपुर के शहर में रखो, कितना के साथ देखो मेरे आपा को, मेरे भाईजान को, मेरे भांजा को, भांजा के बच्चा को, तमाम को भी, भांजा को भी अच्छी तरह से स्कूल को ले जाको, स्कूल में एडमिट करना, और भांजा को है नहीं म्यूजिक सिखाना, ऑर्गेनाइज करना, बचपन से लेते हुए एकर लगाना, भांजा के बच्चा को भी उन्हें नहीं कहता कि इससे अपना लेना, अपना ले को है नहीं स्कूल में ज्वाइन करना, पालना, ये करना, प्यार मोहब्बत से देखना, कितना किसी एक कर लेकर आया उसे छोटा, एक एग्जाम्पल बोलता हूँ छोटा, उसके उन करे से उसमें छोटा सज्जाद बाबू मेरे भांजे के शादी में उन्हें कितना की इन्फ्लुएंस यूज कर को, रेलवे मिनिस्टर के साथ है नहीं कितना की रिकमेंडेशन करा को, एक बोगी तमाम भी कानपुर से हैदराबाद, हैदराबाद से कानपुर तक का भी कितना की रिजर्वेशन सब भी करा को, कितने की नदी नदी सवदमा तक का भी रिजर्वेशन उन करा को, सुबह ये कर को है नहीं कर ले काया, कर ले काया इसके लिए हम लगा सुबह भी ट्रेन में दो रोज जर्नी करना, ये दो रोज भी हम लगा को खाने पीने को वास्ते सुबह अरेंजमेंट सुबह कर ले काया है, कानपुर में उतरे बाद हम लगा को नया शहर मालूम नहीं, और तेलुगु बात करने वाले कौन भी रहते नहीं, हिंदी बात करते, उर्दू बात करते और अंग्रेजी बात करते, एक फर्स्ट क्लास फाइव स्टार होटल के नाथ का गेस्ट हाउस अरेंजमेंट कर को, वहाँ कितने पकाना ले अरेंजमेंट कर कि स्टॉल्स कितने रखाने को माया की, पहले गेस्ट हाउस के सामने से लेते हुए वेलकम ड्रिंक करने से लेते हुए हर एक जने भी हर एक दोस्त भी क्या क्या खाते कैसा क्या ये करते क्या पीते के क्या कोसा कोसा ड्रिंक पीते कैसा ये कर लेते हैं उन लगा तमाम भी इन लगा के कैसे कैसे क्या खाना पूरा खाने वाले पूरा जिलेबा खाने वाले जिलेबा गरम गरम जिलेबा गरम गरम पूरा गरम गरम बिरयानियाँ सब भी इधर है नहीं साउथ वाले तरफ के है नहीं सब भी वेजिटेरियन मील्स है ये तमाम भी स्टार्स तमाम भी रखो पैसा है मेरे आपा के ने पैसा अल्लाह ताला पैसा दिया लाखा खर्चा लेकिन अरेंजमेंट्स जो तमाम भी उसमें उसका हुनर दिशा वो हुनर में है नहीं कितना एक्सपीरियंस ही ये तमाम भी अरेंजमेंट कर ले को एक रोल मॉडल बनको नरेश भैया कर ले काया हर एक जने को भी एक एक रूम एक एक रूम एक रूम दिए सर का दे ले काया वैसे टाइम पो गुस्से आने वाले को गुस्सा है नासूसी पाने सी गालियां देने वाले गालियां दे लेते रहे क्या करके करते रहे वैसे टाइम पो गुस्सा लगा लिया नहीं मैडम का भाई मैडम का बड़ा भाई को बोल को हंसते भी लव के होने कितना की इसी ये कर ले को शाहबुद्दीन भाई आपको क्या चाहिए बोलो मैं इंतजाम करूंगा शाहबुद्दीन भाई आपको ये रूम चाहिए डिलक्स रूम है आप इस पे रहिए आपको क्या चाहिए ऐसा को बोल को ये कर ले गाते जब शाहबुद्दीन भाई का पर शाहबुद्दीन भाई का गुस्सा कमती हो जाको उन्हें उसे पश्चाताप ये हो को सॉरी बोलने को वास्ते कहते शाहबुद्दीन भाई अपे मेरे से बड़े मेरे मैडम से बड़े अपे सॉरी बोलना क्या हो ये हमारा घर का मामला ये हमारा फैमिली का मामला ये मैं तुम्हारे में एक बच्चा मई तुम्हारे भाई बन को है मई तुमने क्या क्या होना बोलो ऐसा क्या सो बड़ा आदमी नरेश भाई उसके बारे में बोलना के तो एक बात एक ये नहीं तमाम भी एक एक बात बोलने का ना को बोले तो कैसा कैसा बोलने का ना कि कैसा कैसा ये करना कि सुबह वैसा ये कर ले को वो घर में एक बच्चे के ना छोटे बच्चे के ना दे गुस्सा मेरे आपा को गुस्सा दिया मेरे भाईजान को मेरे मोहम्मद अली भाईजान को उन्हें गुस्सा दिया वो गुस्से सबको भी संभाल लेते भी ये बच्चा को संभाल लेते भी ये कर ले को दोस्ताकी का लिहाज दोस्ताकी का इज्जत है फ्रेंडशिप का इज्जत है एक्चुअल होने हमारे फैमिली में फ्रेंडशिप को बहुत वैल्यू देते सुभान साहब के खानदान में फ्रेंडशिप को बहुत वैल्यू देते तो जो फ्रेंडशिप करते हैं इन लड़का को बहुत इज्जत देते बहुत ऑनर करते हम लगा वैसे के फैमिली में से आए सवाल है हम लगा वैसा ये कर ले का एक्चुअल होने नरेश भाई क्रिश्चियन ऐसा कितना की नजदीक हो को क्रिश्चियन मजहब बोले अपने मजहब में बदलने को वास्ते है नहीं करते लेकिन नरेश भाई वैसा करे नहीं
वैसा जे फैमिली को नजदीक होको कितना की आनंद होने कितना की दोस्ता की लहर स्थिर है। सो नरेश भाई गुजर गया कहे तो एकदम है मेरे से छोटा होकर था नजदीक नजदीक है वैसे का उन बहुत छोटा होकर था वैसे एक उम्र वाला उन कितना की सर्विस करते भी कितना की एक सीधा हाथ खतरे गए सर का हो गया। परसों को तो दूर परसों हम लगा कानपुर आए सोखत है दिल्ली में रखो हम लगा सो भी फैमिली के सोबत माई मेरी बीवी मेरी बहू मेरे समदीने मेरे नवासे नवासी मेरे पोत्रिया तमाम को लेको मैं नहीं पहुंचे तो फांसी दिल्ली से मालूम हो को बाबू भाई को बोल को आ जा को हम लगा को लखनऊ बुला ले गया नरेश भाई हाँ जा को क्या क्या चीजा क्या क्या मेवे खिलाया अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला उसे जन्नत मकाम करना। रिटर्न में आते वक्त बीच रास्ते में रात हो गया तो वहां खड़ा कर को हर एक जगह भी उसके दोस्त अच्छे हर एक स्टॉल वाले भी हर एक जगह भी उसके दोस्त फ्रेंड्स ही चाहे नरेश भाई को बोल को बुलाने वाले थे लखनऊ में भी ये करने वाले थे लखनऊ में किसी के एमएलए फोन कर को हम लोगों को एक रुपया खर्चा हुई ना सर का भूल भूले या कहे नहीं सबको हमारे फैमिली तमाम को भी नहीं फिर आपको एक रुपया भी टिकट नहीं है सर का कराने खुरमाया एमएलए फोन कर उतना इन्फ्लुएंस पर्सन उन्हें उतना इसका नाद ये कर ले को एक बड़े भाई के नाद रखो सुब्बी जो हमारे आपा के फैमिली को कितना की साथ दिया सो वाला कितना की मोहब्बत किसी प्यार मोहब्बत किसी दोस्त की निभाने वाला सुब्बी ये कर ले को आया सुन नरेश भाई गुजर गया को बोल को मालूम हो को मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ अल्लाह ताला उसके रूह पाक को जन्नत मकाम करना को बोल को दुआ करता हूँ। ये जो सुने सो वाले जो देखे सो वाले तमाम भी दोस्ता के लिहाज के बारे में दोस्ती के बारे में फ्रेंडशिप के बारे में जो वैल्यू मालूम कर लेते को बोल को मेरे से छोटे हैं साले बच्चे तमाम भी समझ लेना को बोल को ये मैं खुद बहुत दर्दमंद बहुत ही प्यार मोहब्बत के दिल से बहुत दर्दमंद के दिल से मैं बोले गाता हूँ ये बात है खत्म मेरा अल्लाह हाफिज बशु जानू मेराज हना तुम लोग सब जने मुझे बहुत प्यारे है फरहत चिक्की हसन सब लोगों का आई लव यू ऑल दोस्त बैठे हैं जिन्होंने 30-35 साल से जो साथ दिया मुझे मेरे तकलीफों में मेरे मुश्किलों के रोज दिनों में जो मैं नहीं चल पा रही थी उन दिनों में मेरे साथ दिए मेरे दोस्त अल्लाह ताला इनको सेहतमंद रखे लंबी उम्र दे सेहतमंद रखे खुशियां बख्शे अल्लाह ताला के पसंदीदा इंसान बनाए और भी कोताही अल्लाह के बंदगी में और भी मैं चाहती हूँ कि और खुशियां उनको बख्शे सबके लिए दूसरों के लिए सोचते अपने लिए कभी नहीं सोचते अल्लाह ताला उनको सुकून दे खुशी दे मेरे दोस्त को कोई भी कुछ भी बोलते मैं किसी के बातों को परवाह नहीं करती अल्लाह को परवाह करती हूँ मैं और किसी की परवाह नहीं करती। गाना मेरे जान है आज मेरी बच्ची सजदा मुझे बहुत प्राउड फील कर रही आई लव यू सजदा वंस अगेन आई लव यू बेटा प्रेज द लॉर्ड जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम वो फिर नहीं आते वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मकाम वो फिर नहीं आते वो फिर नहीं आते। फूल खिलते हैं लोग मिलते हैं फूल खिलते हैं लोग मिलते हैं मगर पतझड़ में जो फूल मुरझा जाते हैं वो बहारों के आने से खिलते नहीं। कुछ लोग एक रोज जो बिछड़ जाते हैं
वो हजारों के आने से मिलते नहीं, उम्र भर चाहे कोई पुकारा करे उनका नाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। आँख धोखा है क्या भरोसा है, आँख धोखा है क्या भरोसा है, सुनो दोस्तों शक दोस्ती का दुश्मन है, अपने दिल में इसे घर बनाने न दो, कल तड़पना पड़े याद में जिनकी, रोक लो रूठ कर उनको जाने न दो, बाद में प्यार के चाहे भेजो हजारों सलाम, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते। जिंदगी के सफर में गुजर जाते हैं जो मता, वो फिर नहीं आते, वो फिर नहीं आते।